जैसे ही हम ऑन किए फोन और करंट कंजम्पशन बढ़ गया और डिस्प्ले ऑन नहीं हुआ, आप 100% समझ लो कि हमारा ये डिस्प्ले खराब है। या डिस्प्ले खराब होगा या डिस्प्ले का ट्रैक कटा होगा, प्रिंट उखड़ा होगा, लेकिन डिस्प्ले सेक्शन से ही प्रॉब्लम होगा, बाकी कोई और प्रॉब्लम इसमें नहीं है। कब? जब हम मोबाइल फोन ऑन किए, करंट कंजम्पशन बढ़ गया लेकिन मोबाइल ऑन नहीं हुआ। आप इसको ध्यान से पकड़ के ऑन कीजिए, देखिए मोबाइल वाइब्रेट कर रहा है जब ऑन होता है तो, ठीक है, यानी हमारा 100% डिस्प्ले खराब है। आप किसी भी फोन हो, चाहे वो कीपैड फोन हो या स्मार्टफोन हो, आप ये तरीका अपना सकते हैं। ठीक है, चलिए, थैंक यू।